बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू देसी इंग्लिश फिटनेस यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो गाइज़ आज की वीडियो जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, इसमें आज मैं आप लोगों को नुस्खा नहीं है कि मैं घरेलू टोटका बताऊँगा, बड़ा आसान सा। और वो टोटका होगा उन लोगों के लिए जिन लोगों को ज़ुकाम का मसला रहता है और ज़ुकाम उनका जो है वो बंद हो जाता है, यानी कि नाक जो है उनका चलता नहीं है, ख़ास तौर पर रात को जो है नाक उनका बंद हो जाता है सोते टाइम पे। तो होता क्या है कि जब नाक रात को सोते टाइम पे बंद हो जाता है तो हम नींद हमारी जो है वो ख़राब हो जाती है, नींद से हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, तो उससे हमारी नींद जो है वो पूरी नहीं होती है और ज़ुकाम के साथ साथ हमें ज़हनी दबाव का भी शिकार हो जाते हैं और हमारी जो परेशानियाँ बढ़ जाती है। तो उसके साथ हमें और जो परेशानी होती है कि हमें और बीमारियों का भी ख़दशा हो जाता है, डिप्रेशन में हम लोग आ जाते हैं। तो ज़ुकाम से भी बचा जा सकता है। इसका ये एक और फ़ायदा जो आप लोगों में आज चीज़ बताऊंगा, जो आज मैं आप लोगों को घरेलू टोटका एक बताऊंगा, इससे का एक फ़ायदा आप लोगों को ये भी होगा कि कुछ लोगों का नाक का जो मांस है वो बढ़ जाता है, जिसको लोग ये भी बोलते हैं कि नाक की हड्डी जो है बड़ी हुई है। वो नाक का जो मांस जिन लोगों का बड़ा होता है वो भी इसका इस्तेमाल करने से वो भी ठीक हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। और नाक का जो अपनी जगह पे मांस जो है वापस अपनी जगह पे आ जाता है, बड़ा हुआ मांस जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो बेहतरीन चीज़ है। लेकिन जो लोगों को ये मसला है कि वो इसका जो ज़ुकाम है रात को बंद हो जाता है, नाक उनका बंद हो जाता है, तो सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, उनकी नींद ख़राब हो जाती है, वो इसको 2 दिन 3 दिन इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगा। लेकिन जिन लोगों को मसला रहता है कि इनके नाक का जो मांस है, जिनकी जो नाक की हड्डी बड़ी हुई है, वो ठीक चाहते हैं कि वो ठीक हो जाए इसको इस्तेमाल करने, तो उनको ये थोड़ा सा लंबा इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसको कम से कम इसको 1.5 महीना 2 महीना इसको इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह इससे उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जो टोटका है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन पर क्लिक लाजमी करें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो की अपडेट आपको टाइम पे मिल सके। तो आते हैं अपने टोटके की तरफ। जो टोटका मैं आप लोगों को बताता हूँ, करना आपने क्या है कि नीम के पत्ते आपने थोड़े से ले लेने हैं, क्योंकि नीम घरों में आम रूटीन में पाई जाती है। अगर किसी के पास नीम का दरख्त किसी के घर में नहीं है तो नीम का दरख्त घर के अंदर लाजमी लगाना चाहिए, इसके बहुत सारी बीमारियों से शिफा मिलती है। तो नीम के आपने थोड़े से पत्ते ले लेने हैं, थोड़े से पत्ते लेकर उनको आप क्लीन कर लें। क्लीन करने के बाद पानी में डालें, पानी के डालने के बाद उनको 2-3 जोश डालें अच्छे से। जब पानी को अच्छे से उबाला आ जाए, देखें कि नीम के पत्तों का जो असर है वो पानी के अंदर आ गया होगा, तो आपने उनको नीचे उतार लेना है। उनके अंदर आपने हल्का सा नमक डाल लेना है। तो नमक डाल के उसको नीम गर्म, एक तो वो फुल गर्म हो जब नीचे उतारोगे इसके अंदर नमक ऐड करोगे, लेकिन जब वो नीम गर्म हो जाए तो आपने उसके अंदर उसको लेना, लेके आपने नाक अपने को क्लीन करना है, यानी कि थोड़ा थोड़ा पानी हाथ के साथ नाक के ऊपर डालना है। नाक के अंदर भी चला जाए तब भी कोई मुश्किल नहीं है, नाक के ऊपर डालें। तो जो पानी आपने लिया है, मिसाल के तौर पर अगर आपके पास पत्ते हैं और आपने पानी लिया है 2 गिलास 3 गिलास या 4 गिलास पानी है, तो वो सारा पानी जो है वो आपने नाक के ऊपर अपने डाल लेना है। तो उससे होगा ये कि आपका अगर तो नाक बंद है तो वो आपका नाक जो है वह खुल जाएगा, ठीक हो जाएगा और ज़ुकाम में भी आराम देता है। और अगर आप इसको लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपका जो मसला है नाक के मांस का जो बड़ा हुआ है, मांस बड़ा हुआ है या नाक की हड्डी का मसला है, वो भी इंशाल्लाह इससे ठीक हो जाएगा। बेहतरीन ये चीज़ है, बेहतरीन टोटका है। घरों में अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो इससे इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें, इंशाल्लाह इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जिन लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है ज़ुकाम की, तो वो इसको ट्राई ज़रूर करें। मैंने खुद इसको कई बार ट्राई किया है, क्योंकि मुझे खुद ज़ुकाम का बड़ा मसला रहता था, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है ज़ुकाम मेरा। तो इसलिए इसको ट्राई ज़रूर करें, इंशाल्लाह इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बेहतरीन और ये ज़बरदस्त चीज़ है, तो इसको इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं किसी ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।